हाँ तो दोस्तों आज हमारे पास एक देख सकते हैं आहूजा का 700 वाट एम्पलीफायर टी जोड एम्पलीफायर आया है दोस्तों। जैसा कि ये आहूजा का 350 प्लस 350 वाट एम्पलीफायर है, चूँकि टी जेड 7000 के नाम से आता है, 700 के नाम से। सो फ्रेंड्स, जैसा कि इस एम्पलीफायर में देख सकते हैं बी जोन इसका सही काम कर रहा है, ऑडियो है और लेवल भी काम कर रहे हैं, बट ए जोन में कोई क्लिक नहीं, कोई ऑडियो इंडिकेटर लेवल नहीं शो कर रहे हैं दोस्तों। ऐसा क्यों है? सो चलिए मैं आपको इसे सेट को मैं खोलूँगा, फिर मैं बताऊँगा। इससे पहले आप देख सकते हैं जैसा कि ऑक्स 1 सेंटर पे वॉल्यूम है और इसके देख सकते हैं जैसे कि मैंने बताया कि सेट को मैं ढक्कन को खोलूँगा, इससे पहले सेट को ऑफ़ कर लेने हैं। सो फ्रेंड्स, ये सेट का ढक्कन मैंने जैसे ही हटाया पाया कि इसमें काफ़ी सारे डस्ट है और काफ़ी धूल है। सो फ्रेंड्स, मैं हर बार की तरह आपको बताता हूँ कि सेट को खोलें तो पूरा इसे देखें बारीकी से, ताकि कई तरह के इसमें प्रॉब्लम हो जाते हैं। सो फ्रेंड्स, देखने के बाद हमने पाया कि इसमें काफ़ी सारे डस्ट है। सो इसे हमें जाले लगे हुए हैं, देख सकते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कई बार ड्राइवर कार्ड का जो सप्लाई है वो नहीं, इसे मिलने पे भी इसके ऑडियो नहीं आएंगे, या इसके अंदर कोई कंपोनेंट जले होने से भी होते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि मैं जूम करके देख रहा हूँ बारीकी से, तो ठीक ठाक ही लग रहे हैं। और दूसरे साइड का जो बी जोन का है ड्राइवर कार्ड, वो तो चालू है। वेल फ्रेंड्स, इसमें देख सकते हैं बी जोन का कंडेंसर वगैरह ये सब ठीक है और कुछ ए जोन में भी है। और ये ऑक्स इनपुट कई सारे हैं, लाइन आउटपुट इनपुट माइक के लो हाई, इसके अंदर कई तरह के ऑक्स इनपुट है। सो फ्रेंड्स, बने रहिए हमारे चैनल पे। मेरा नाम है आलोक। जैसे कि मैंने इसे सेट को क्लीन करने के बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ कि चूँकि ये सेट काफ़ी इसके अंदर डस्ट थे, और उसके बाद क्लीन करने के बाद मैं इसे फिर से ऑन करता हूँ और ऑन करके मैं फिर से वही जो सिस्टम था चेक करने का मैं दिखा रहा हूँ आपको। आप देख सकते हैं। इससे पहले आपको मैं इसके कुछ सप्लाईज है उसको चेक करा देते हैं। सबसे पहले तो आपको कोई भी सेट डेड आए तो उसके कंडेंसर पे सप्लाई देखें, जैसे कि इसमें 44 वोल्ट आ रहे हैं और बी जोन में देख सकते हैं 35-36 वोल्ट का ये सेट होता है, बट एसी से इसको 40 वोल्ट 46 वोल्ट के आसपास होते हैं। वेल दोस्तों, दूसरे साइड मैंने जैसे ही कंडेंसर पे इसका मेन कंडेंसर पे वोल्ट मीटर को रखा तो इसमें पाया कि दोस्तों जो इसके सप्लाई आएंगे कैसे, क्योंकि ये इसके रेक्टिफायर के तार कुछ इस प्रकार से डिस्कनेक्ट है और ये तार डिस्कनेक्ट होने का रीज़न होता है। सो मैं आपको बताता हूँ। इससे पहले सेट को ऑफ कर लेता हूँ और उसके बाद मैं फिर चेक करता हूँ। कई बार शॉर्ट होने से भी ये रेक्टिफायर के वायर्स हीट होकर ओपन हो जाते हैं। वेल दोस्तों, मैंने इसे कंटिन्यूटी और रेंज में चेक किया, बट इसमें शॉर्टिंग का तो कोई फॉल्ट नहीं नज़र आ रहा है ब्रिज रेक्टिफायर का। हाँ दोस्तों, ये ओवर हीटिंग से ऐसा हो सकता है, क्योंकि कई बार रेक्टिफायर लूज रहने से भी होता है हीटिंग, या तो इसमें कोई मॉसफेट लीकेज होने से लोड पे ये इस तरह का फॉल्ट होता है। सो फ्रेंड्स, फिर से मैं आपको ऑन करके ही दिखा रहा हूँ। फिर से मैं इसके जैसे कि मैंने कंटिन्यूटी रेंज में चेक किया तो रेक्टिफायर शॉर्ट नहीं थे, उस समय सेट ऑफ था, और फिर मैं पुनः सेट को ऑन करके आपको दिखा रहा हूँ। जैसे कि रेक्टिफायर के पॉजिटिव आउटपुट दे रहे हैं जो कि कंडेंसर के प्लस पे जाते हैं। इस जैसा कि ये 33 वोल्ट है और जैसे ही मैं इसे टच करूँगा तो ये 40 प्लस हो जाएंगे। वेल दोस्तों, अगर इसमें शॉर्टिंग होता तो सेट एम्पियर लेता हमारा, बट ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ओवर हीटिंग होने के कारण से इसका रेक्टिफायर हीटेड होकर के इसके वायर्स डिस्कनेक्ट हो गए हैं। चलिए दोस्तों, मेरा ये जोन का भी इंडिकेटर शो करने लगे हैं और ऑडियो क्लिक हो रहे हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप नए हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें।
कुछ इस प्रकार से मैं इसके टोन बेस और ऑक्स को मैं आपको बार बार सुना रहा हूँ लिख करके। वेल दोस्तों, आप इस रेक्टिफायर को आप या तो नया चेंज कर लें या इसके सोल्डिंग कर दें। वैसे तो आप नहीं चेंज करना ही बेहतर है। वेल दोस्तों, इससे पहले मैंने देखा कि इसके ओवरलोड स्विच कस्टमर ने डायरेक्ट कर रखे हैं, क्योंकि इसमें पहले से इसका फॉल्ट था, जिसकी वजह से ये ओवर हीटिंग होने के कारण ये सेट का रेक्टिफायर का वायर डिस्कनेक्ट हो गए हैं दोस्तों। और देख सकते हैं ओवरलोड स्विच इसका कुछ इस प्रकार से ख़राब है। सो फ्रेंड्स, आप इसे ओवरलोड स्विच को चेंज करें। ओके दोस्तों, फिर मिलेंगे इस तरह के नई जानकारी के लिए। जय हिंद दोस्तों।